दोस्तों मौसम बदल चुका है और सर्दियां दस्तक दे चुकी हैं। तो ऐसे बदलते मौसम में अगर आपको भी सर्दी जुकाम या नजले की शिकायत रहती है या आपको बहुत पुरानी खांसी की शिकायत है, 5 साल 10 साल 15 साल पुरानी खांसी है, तो आज की इस वीडियो में जो नुस्खा मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसको आप अपना घर का बना च्यवनप्राश भी कह सकते हैं। इससे आपकी ये बदलते मौसम की सर्दी खांसी जुकाम तो फौरन ठीक होगा, साथ ही साथ आपकी पुरानी से पुरानी खांसी भी इस च्यवनप्राश के इस्तेमाल से कुछ वक्त में बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो जय हिंद दोस्तों, मैं मोहम्मद आसिम स्वागत करता हूं आप सभी का आपके इस YouTube चैनल पर, जहां पर आज हम बात कर रहे हैं आपके नजले और खांसी की। दोस्तों अगर बदलते मौसम की वजह से आपको भी सर्दी जुकाम या साइनस की परेशानी रहती है तो बराए मेहरबानी इस वीडियो को पूरा देखिएगा और स्किप बिल्कुल मत करिएगा, क्योंकि आज जो नुस्खा मैं आपको बताने वाला हूँ ये हर उम्र का शख्स इस्तेमाल कर सकता है। दोस्तों अगर आपके घर में भी स्कूल जाते बच्चे हैं और उनकी उम्र 8 साल के ऊपर है तो ये नुस्खा आप भी इस्तेमाल करें और अपने बच्चों को भी दें, क्योंकि इस च्यवनप्राश के इस्तेमाल से आप और आपके बच्चे बदलते मौसम की हर परेशानी से महफूज रहेंगे। दोस्तों इस च्यवनप्राश को बनाने के लिए आपको 5 चीजों की जरूरत है और वो पांचों चीजें आपको आपके किचन में मिल जाएंगी। तो चलिए जान लेते हैं वो 5 चीजें कौन सी हैं। सबसे पहले हमें लेना है काली मिर्च। दोस्तों काली मिर्च में एक्सपेक्टरेंट प्रॉपर्टीज होती हैं। एक्सपेक्टरेंट प्रॉपर्टीज मतलब आपकी सांस की नली में जो कफ जमा हुआ है ये उसको पतला करके बाहर निकालने में मदद करती हैं, जिससे आपको सांस लेने में आसानी होती है। अब दूसरी चीज जो हमें लेनी है वो है काला नमक। दोस्तों काला नमक सांस की ऑलमोस्ट हर परेशानी के लिए फायदेमंद है। ये आपकी सूखी खांसी को भी ठीक करता है और आपकी कफ वाली खांसी को भी ठीक करने में ये बड़ा फायदेमंद है। साथ ही साथ काला नमक हमारे विंड पाइप को, हमारी सांस की नली को रिलैक्स करता है। जो पुरानी खांसी की वजह से हमारे ब्रोंकाइज में स्वेलिंग आ जाती है, जो अकड़न आ जाती है, उसको ये रिलैक्स करता है। अब तीसरी चीज जो हमें लेनी है वो है हरी इलायची। दोस्तों हरी इलायची में भी कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो हमारे थ्रोट इन्फेक्शन को ठीक करने में मदद करती हैं। साथ ही साथ बहुत ज्यादा खांसी की वजह से जो हमारे सीने में भारीपन हो जाता है ये उसको ठीक करने में बड़ी फायदेमंद है। दोस्तों चौथी चीज हमें लेनी है अजवाइन। अजवाइन हमारे चेस्ट कंजेशन को, हमारे सीने की जकड़न को ठीक करने में बड़ी फायदेमंद है। साथ ही साथ ये हमारी सूखी खांसी और हमारी कफ वाली खांसी को भी ठीक करने में बड़ी फायदेमंद है। अब आखिरी चीज जो हमें लेनी है वो है अदरक। दोस्तों अदरक में एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं जो हमारे चेस्ट के कंजेशन को और हमारे लंग्स में जो बहुत ज्यादा खांसी की वजह से स्वेलिंग आ जाती है उसको ये रिलैक्स करती है। साथ ही साथ हमारे ब्रोंकाइज में और हमारे विंड पाइप में जो बलगम, जो कफ जमा हो जाता है उसको ये पतला करके बाहर निकालने में मदद करती है। इसके अलावा ये साइनसाइटिस में और हमारे बाकी के जो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स होती हैं, जो सांस लेने की परेशानियां होती हैं, उन सब में ये बड़ी फायदेमंद है। दोस्तों अदरक आपके अस्थमा की प्रॉब्लम के लिए भी बड़ी फायदेमंद है। और अगर आपको अस्थमा से रिलेटेड और जानकारी चाहिए तो आई बटन पे क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हैं। अब इस च्यवनप्राश को बनाने के लिए आपको 100 ग्राम गुड़ लेना है। उस गुड़ को आपको एक लोहे के बर्तन में रख के धीमी आंच पर पकाना है। दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा कि ये गुड़ जलने ना पाए, नहीं तो खाने में ये एक कड़वापन देगा। जब ये गुड़ थोड़ा थोड़ा पिघलने लगे तब इसमें आपको आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालना है और आधा चम्मच काला नमक डालना है। इसके साथ इसमें 1 चम्मच अजवाइन डालिए और 4 चम्मच अदरक को घिस कर डालिए। इसके साथ इसमें 4 से 5 इलायची के बीज को कूट कर डाल दीजिए। दोस्तों 5 से 10 मिनट पकाने के बाद आपका ये च्यवनप्राश तैयार है। इसको एक एयर टाइट कंटेनर में आप स्टोर कर सकते हैं। अच्छा, इसके न्यूट्रिशन को और बढ़ाने के लिए आप इसमें 1 चम्मच घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर गाय का घी मिल जाता है तो बहुत फायदेमंद है, नहीं तो आप नॉर्मल देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों इस च्यवनप्राश को आधा चम्मच आप सुबह ले सकते हैं और आधा चम्मच आप रात को सोते टाइम ले सकते हैं। और अगर आपको खांसी ज्यादा आ रही है तो आप इसको इमरजेंसी के तौर पे भी आधा चम्मच ले सकते हैं। दोस्तों अगर आपकी खांसी बहुत ज्यादा पुरानी है तो इसको 15 से 20 दिन आप इस्तेमाल करिए। अगर आप चाहें तो इसको 1 महीने तक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको बहुत ज्यादा आराम मिलेगा। और अगर आप अपने बच्चों को देना चाहते हैं तो अगर उनकी उम्र 8 से 18 साल के बीच में है तो इसका डोज आधा कर दीजिए। यानी अडल्ट के लिए ये आधा चम्मच सुबह और आधा चम्मच सोते टाइम, और छोटे बच्चे यानी 8 से 18 साल की उम्र के बच्चों के लिए 1/4 चम्मच सुबह और 1/4 चम्मच रात को सोते टाइम। दोस्तों ये च्यवनप्राश 8 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए बिल्कुल नहीं है, तो उम्मीद करते हैं ये नुस्खा आपके लिए बड़ा फायदेमंद साबित होगा। और अगर ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।
अल्लाह से दुआ करते हैं कि आप हमेशा सेहतमंद रहें, हमेशा खुशहाल रहें, आपके वालिदैन हमेशा सेहतमंद रहें, अल्लाह उनको लंबी उम्र अता करे, अल्लाह आपको लंबी उम्र अता करे। इसी उम्मीद, इसी दुआ के साथ मैं मोहम्मद आसिम, दीजिए मुझे इजाज़त। जय हिंद।